फ्रेंड्स तो सारे बीमार हैं हमारे घर में, तो हम अपनी 1.5 साल की परी को ये भुजिया खिला रहे हैं। इट्स अ हेल्दी ऑप्शन, जब आपको कफ एंड कोल्ड हो, थोड़ा बेसन की बनी हुई है तो इजीली डाइजेस्ट भी हो जाएगी बच्चे को। प्लीज़ लाइक, share and subscribe to my channel if you like my short videos. I need your support. Please like my channel, like my video I should say, and subscribe to my channel if you like my videos and content.